हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर अनीस। आज हम अपने चैनल होम्योपैथी डॉक्टर अनीस में बतलाएंगे दोस्तों खांसी के बारे में। खांसी तो दोस्तों सभी लोगों की होती होगी दोस्तों। तो आज उसके बारे में एक होम्योपैथिक मेडिसिन बतलाएंगे दोस्तों, जो बहुत ही बेटर काम करती है। ऐसे तो खांसी हर एक व्यक्ति को होता है दोस्तों, और खांसी का अलग अलग रूप है, अलग अलग सिम्टम है, खांसी क्यों हो रहा है। तो आज खांसी के लिए एक होम्योपैथिक मेडिसिन वो बहुत ही बेटर है दोस्तों। अगर आप बोल रहे हैं और लगता है कि हमको खांसी आ जाएगी, तो उसके लिए होम्योपैथिक में एक बहुत ही बेहतर मेडिसिन है दोस्तों। उस मेडिसिन का नाम है ड्रोसेरा। आप ड्रोसेरा 200 पावर में ले लें, सुबह शाम 2 बूंद 2-3 दिन खाएंगे दोस्तों, तो आपको ये खांसी 100% ठीक हो जाती है। अगर ये सिम्टम हो के हम बोल रहे हैं और खांसी आ जा रही है उस समय, तो ड्रोसेरा मेडिसिन 200 पावर में